हेलो एवरीवन, आज की हमारी हेल्दी रेसिपी है राजगिरा लड्डू, जिसे अमृत भी कहा जाता है। इसे बनाने के लिए हमें आधा कप रामदाना या अमरन चाहिए, 1/3 कप जैगरी, 1/4 कप आलमंड्स और साथ ही रेजिन्स। सबसे पहले एक गरम कढ़ाई में हमें अपने राजगिरा को, जो दाने हैं उसके, उसे पफ करना है। आप ध्यान रखिए कि कढ़ाई अच्छी तरह गर्म हो। अगर ठंडी कढ़ाई में डालेंगे तो ये पफ नहीं होंगे, और इन्हें बीच में धीरे धीरे हिलाना है, ज़्यादा तेज़ भी नहीं हिलाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा तेज़ हिलाएंगे तो वो हिलते रहेंगे और पफ नहीं हो पाएंगे। ये देखिए किस तरह पूरे ये इजीली पफ हो गए हैं। बहुत ज़्यादा अगर गर्म होगी कढ़ाई तब भी नीचे बैठ जाएंगे और जलने लग जाएंगे। तो एक सही टेम्परेचर मेंटेन करना कढ़ाई का इस वक्त बहुत ज़रूरी है। अगर ज़्यादा जंप करें तो इस तरह आप एक लिड यूज़ कर सकते हैं, इसके ऊपर ऐसे करके इसे भून सकते हैं। 1 टेबलस्पून एट अ टाइम बैचेस में आपको ये करना है। ये करने के बाद आपको इन्हें बड़ी छन्नी में छान लेना है, ताकि अगर कुछ रह गए हों दाने नीचे जो ना पफ हुए हों वो अलग से निकल जाएं। हमने ऑर्गेनिक रामदाना यूज़ किया है। अगर आप नॉर्मल मार्केट से ला रहे हैं तो उन्हें साफ़ कर लीजिएगा शुरू में। अब हम अपने आलमंड्स को भी रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट कर रहे हैं हम। इस रेसिपी में हमने ज़रा सा भी ऑयल या घी यूज़ नहीं किया है, इसीलिए ज़्यादा हेल्दी है। इसी पैन में हम अभी 2 चम्मच पानी डालेंगे और फिर जैगरी, इसे थोड़ा थोड़ा हमने तोड़ लिया है। आप चाहें तो उसको क्रम्बल कर सकते हैं, थोड़ा और उसको पीस सकते हैं पहले, और लो से मीडियम आंच पे इसे हमें मेल्ट करना है। अपना जैगरी सिरप हमें जो बनाना है, इसकी कंसिस्टेंसी चेक करने के लिए इसे हमने पानी में डिप किया है। ये बिल्कुल तैयार हो गया है। अपने रोस्टेड आलमंड्स को हमने चॉप कर लिया है, और चॉप करने के बाद उसे अपने पफ्ड रामदाना या अमरंड्स में मिला दिया है, और साथ ही इसमें जैगरी मेल्टेड हमने मिला दी है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है, लेकिन ध्यान रखें जब बिल्कुल ये गर्म हो तब हमें ये लड्डू नहीं बनाने हैं। थोड़ा वेट करना है ताकि वो टेम्परेचर लो हो जाए, वरना हाथ जलने का डर है। बीच में हम एक ब्लैक करंट यूज़ कर रहे हैं, उसे सेंटर में रख के। ये बहुत आयरन में रिच होता है, और जो जैगरी हैं उसके भी हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, स्पेशली इन विंटर्स। ये देखिए हमारे लड्डू तैयार हो गया। आप इसे एज ए स्नैक खा सकते हैं, व्रत में, उपवास में भी आप इसे खा सकते हैं। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मोर रेसिपीज़, डू सब्सक्राइब।